हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? अगर आपके पास एक आईफोन है, कोई सी भी ब्रांड का आईफोन है, मान लो आईफोन एक्सएस है या आईफोन एक्स है या आईफोन 11 है या आईफोन 13 है, कोई सा भी आईफोन है, और आपके एयरबड्स में या एक एयरफोन में कम आवाज़ आ रही है और एक में ठीक ठाक आवाज़ आ रही है, या एक एयरबड्स में कम आवाज़ आ रही है कम और एक में ठीक ठाक आवाज़ आ रही है, तो इस प्रॉब्लम का सल्यूशन कैसे निकालें? तो आज इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम का सल्यूशन। तो आपको सबसे पहले सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ ऊपर सर्च बार में सर्च करना है, आपको सर्च करना है AU, और सबसे ऊपर जो ऑप्शन आ रहा है ऑडियो एस रोसलल का, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको सिंपल नीचे स्क्रॉल करते रहना है और आपको देखो यहाँ एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा बैलेंस का, जैसे कि ये आपको देख रहा होगा ऑप्शन। आपको इसको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है, मतलब यहाँ लाना है इसको बिल्कुल ठीक। यहाँ पे हमें बिल्कुल हमारी सेटिंग हो चुकी है इस चीज़ की, और आपको सिंपली बैक पर आना है, बैक करते रहना है आपको। और आप चेक कर सकते हैं आपके ईयरफोन सही काम कर रही है या नहीं। अगर आपकी ईयरफोन सही काम कर रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद। और कोई आपकी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं वीडियो में। धन्यवाद।